गुड आफ्टरनून दोस्त। मैं हूँ वीरेंद्र मल्ल। आज मैं ये दिखा रहा हूँ, क्या है मालूम है? ये डीजल इंजन फायर पंप कंट्रोलर। ओके, ये है ये फायर पंप रूम का डीजल पैनल है ये। हाँ, इसमें हम लोग को फायर का सिस्टम भी फायर का इंटरफेस करना चाहिए इसमें। हाँ, फायर का इंटरफेस इसमें करना चाहिए। तो फायर अलार्म का साथ इंटरफेस ये डीजल पंप में कैसे करता है, किधर किधर क्या स्टेटस के लिए वो उसका क्या स्टेटस के लिए ये डीजल पंप में इंटरफेस क्यों इंटरफेस करता है, क्या स्टेटस के लिए ये करता है। इसके लिए मैं आपको बता रहा हूँ। एक है, हम लोग ये डीजल पंप में लो बैटरी का स्टेटस लेता हूँ, ओवर स्पीड का स्टेटस लेता हूँ, लो फ्यूल का स्टेटस लेता हूँ, रनिंग स्टेटस लेता हूँ। ओके, ये 3-4 इंटरफेस ये डीजल पंप से लेता हूँ हम लोग। किधर किधर कनेक्शन करने का मैं आपको दिखा रहा हूँ। मैं अभी इंस्टॉल किया हूँ। देखिए, ये डीजल डीजल पैनल का अंदर कोई भी स्टेटस के लिए कनेक्शन, पूरा सिस्टम का, फायर का, बीएमएस का, पूरा सिस्टम का कनेक्शन इधर नीचे कनेक्शन हो जाता है। इधर देखिए, ये कंट्रोलर में ये रिले है। देखिए, 1 2 3 4 5 6 7 8 रिले इधर। 8 रिले है। कोई भी इस एक पैनल का अंदर क्या हो रहा है, पूरा स्टेटस ये देता है। इसके लिए मैं आपको बोल रहा हूँ, इधर से हम लोग ये डीजल पैनल से हम लोग ओनली 4 स्टेटस ले रहा हूँ। 4 स्टेटस अभी के लिए मैं एक 3 इंस्टॉल किया हूँ, लेकिन इसमें 4 स्टेटस के लिए प्रोग्राम किया हुआ है। इसलिए इधर कोई भी ये मोटर डीजल पंप रनिंग हो रहा है, किसी को मालूम नहीं है, इंटरफेस नहीं कर रहे तो मालूम नहीं पड़ेगा, इसलिए रनिंग स्टेटस ले रहा हूँ। और ये इसका बैटरी स्टार्ट होने के लिए, डीजल पंप स्टार्ट होने के लिए बैटरी चाहिए। वो बैटरी लो होएगा तो लो स्टेटस देना चाहिए, सिग्नल देना चाहिए इन फायर अलार्म पैनल में, उसका भी स्टेटस ले रहा हूँ। और ओवर स्पीड, ये स्पीड का लेवल देख रहा है, नॉर्मल स्पीड में नहीं, ओवर स्पीड का वो सिग्नल उधर देना चाहिए, इसलिए इसका ले रहा हूँ। इसका लिए हम लोग कैसे कनेक्शन करेगा, CT2 फायर अलार्म में CT2 कनेक्शन किया हुआ है, लूपिंग किया हुआ है CT2 का आउटपुट से हम लोग आउटपुट का दो केबल लेके आ रहा है इधर। फर्स्ट हम लोग देखेंगे ड्राइंग किधर किधर कनेक्शन करने का। ये टर्मिनल पॉइंट का, ये वाला टर्मिनल पॉइंट का ड्राइंग है। ये देखिए, ये पूरा ड्राइंग है, इधर पूरा लिखा है। देखिए, इधर पूरा लिखा है इंजन रनिंग, किधर केबल अपना कनेक्शन किधर करने का, उधर पूरा इधर लिखा हुआ है। वही हिसाब से हम लोग कनेक्शन करने का। देखिए, फर्स्ट में कंट्रोलर ट्रबल में उधर ट्रबल देने का है, तो कंट्रोलर ट्रबल का, ये कंट्रोल का ट्रबल उधर पैनल में शो करने का है। उधर वो उसमें कनेक्शन जब टर्मिनल पॉइंट 36 में कनेक्शन दे सकता है। मोटर रनिंग का स्टेटस लेने का है जम्पर नंबर 38 में। देखिए, हम लोग जम्पर नंबर 38 में स्टेटस का पॉइंट कनेक्शन किया हुआ है। ये वाला जम्पर नंबर 13 है, ये वाला नहीं 38 है। वो अंदर छोटा से लिखा हुआ है, आपका मालूम नहीं। देखिए, जम्पर नंबर 38 इधर देखिए, जम्पर नंबर 38 वो दिया है रनिंग स्टेटस। नेक्स्ट दिया है हम लोग इंजन ट्रबल, नहीं पंप रूम अलार्म। ये पंप रूम का ये डीजल पैनल कुछ भी है,
पैनल का अंदर से स्टेटस का प्रॉब्लम से कुछ भी फॉल्ट का वजह से वो अलार्म आता है, वो दे रहा है, वो स्टेटस वो उसका है। वो ये कुछ फॉल्ट आएगा तो क्यों फॉल्ट आएगा तो इसमें अलार्म देता है ये पैनल में। हाँ, ये डीजल पैनल में क्यों अलार्म देता है? कोई भी फॉल्ट ये कंट्रोलर का अंदर आएगा तो मान लो आपका बैटरी फॉल्ट आएगा तो ये पैनल अलार्म देगा, बाद में फायर अलार्म में शो करेगा। इसलिए हम लोग ये जम्पर नंबर देखिए, जम्पर नंबर 41 में पंपरूम अलार्म लिखा हुआ है, जम्पर नंबर 41 में दिया है। ये बैटरी लो का, बैटरी लो स्टेटस, ये डीजल पंप बैटरी लो होएगा तो ये स्टेटस ये कंट्रोलर में ट्रबल आएगा, उधर अलार्म आएगा, उधर फायर अलार्म पैनल में शो करेगा। ये हम लोग किया है बैटरी लो का स्टेटस लेने के लिए, इधर कनेक्शन किया है। देखिए ये जम्पर नंबर 41 है, इसमें दिया है। नेक्स्ट इधर कुछ नहीं लिखा है। जम्पर नंबर 43 में इस ओवर स्पीड काट दिया है। इधर कोई भी ये मोटर रनिंग का स्पीड ओवर होएगा तो वो सिग्नल उधर फायर अलार्म पैनल जिनका, इसलिए वो कनेक्शन किया हुआ है ओवर स्पीड के लिए। वो स्टेटस लेने के लिए दिया। ऐसे ही करके हम लोग इंटरफेस किया फायर अलार्म के साथ, ये डीजल पैनल का स्टेटस किया हुआ है। ये केबल इधर से आया है, अच्छा इधर से करके उधर ऊपर CT2 लगा हुआ है, वो CT2 में कनेक्शन किया हुआ है।